आगे एक टॉप है जिसे बड़ी ला कहा जाता है, उससे आगे ये गांव स्टार्ट होता है। तो इस गांव में काफ़ी पुरस्कार आज भी आवाज़ें आती हैं मुख्तलिफ़ पहाड़ों से, और इसके अलावा यहाँ पर जो रस्मात अदा किए जाते हैं आज भी पुराने दौर की रस्मात आज भी अदा किए जाते हैं। तो काफ़ी पुरस्कार गाँव है। पूरी यहाँ की जो रस्मात हैं और यहाँ से किन किन कौन सी पहाड़ों से मुख्तलिफ़ आवाज़ें आती हैं, और इसके अलावा इस गाँव की खूबसूरती और इस गाँव के जो लोगों के रहन सहन घर वगैरह पूरा हम आपको इस वीडियो में दिखाएंगे। तो आप वीडियो के साथ जुड़े रहें और चैनल को बारी उनको नुकसान या जानी या माली नुकसान का सामना करना पड़ता था। ये वो जगह है। और उसके साथ एक और चीज़ मैं आपको बताऊं, यहाँ पर इसे कहते हैं जी अखरो बाव कहते हैं। यहाँ पर उस टाइम पर लोहार हुआ करता था। लोहार यहाँ नीचे बैठ के अच्छा यहाँ पर औजार वगैरह यहाँ पे तेज किया करता था। और ये बिल्कुल आप देख सकते हैं काफ़ी गार की शक्ल का ये बड़ा सा पत्थर है, और ये आप देख सकते हैं यहाँ पर नीचे साये के तौर पर इसका इस्तेमाल, या आप कह सकते हैं कि टेंट के तौर पर ये इस्तेमाल किया करते थे। तो आप वीडियो के साथ बने रहें, पूरे गांव का हम विज़िट कराएंगे। गिनियाल शिंगो शिगर। तो नाजरीन, इस वक्त हम गिनियाल शिंगो शिगर में मौजूद हैं, और यहाँ पर एक काफ़ी अनोखा गांव है। शुरू टाइम पे बहुत सारी रस्मात यहाँ पर अदा की जाती थी, और इसके अलावा यहाँ पर बहुत सारी ऐसी कहानियाँ हैं जो जिन्नात की कहानियाँ, उसके अलावा दूसरी बहुत ही परियों की कहानियाँ, बहुत सारी कहानियाँ हैं। काफ़ी अनोखा गांव है। तो यहाँ पर हम इस वक्त गुलाम मुर्तज़ा भाई हमारे साथ मौजूद हैं। इस पत्थर के बारे में ज़रा आप बताएं मुर्तज़ा भाई, इस पत्थर के हिस्से के बारे में। ये पत्थर जब हमारा कोई पुराना एक दादा था हमारे, मसंदात परदाद से जो बयान कर रहे हैं, जो बता रहे हैं, हमें तो पता नहीं, हम तो छोटे थे। तो वो कह रहे हैं कि वो जुन्नात को काबू करता था, वो यानी जुन्नात पे हुकूमत करता था वो। तो दूसरे गाँव वालों को कहा आपने खामोश रहना है, किसी ने देखना नहीं है, किसी ने कोई बात करनी नहीं है, क्योंकि मैंने आपको यहाँ पे कुछ निकाल के रखना है। तो वो इधर आया अपना कोई औजार से, उस जमाने का कोई शायद कोई तलवार कोई चीज होगी, उसने इस पत्थर को चीरा। देखो आप देख सकते हैं आप उधर से। अच्छा ये अच्छा ये औजार से, उसको हमारी जबान में अपनी कहते हैं चिमो। अच्छा उस जमाने एक औजार हुआ करता था, अच्छा जिसका नाम चिमो था। चिमो, अच्छा उससे ये मतलब इसको चीरा है। बिल्कुल, लेकिन बिल्कुल कोई आवाज देना नहीं है, कोई देखना नहीं है। सही। फिर उसके बाद जब उसने इसको चीरा तो मुकम्मल दूध का एक फोड़ा निकला। अच्छा इधर से दूध निकला। अच्छा, तो उधर से किसी बंदे ने आवाज दिया जी दूध निकला। अच्छा, तो फिर ये उसके बाद वो दूध जो है
बंद हो गया। अच्छा, उसके बाद तो उसने कहना था कि उस दूध से उसने पानी बना, पानी में तो कन्वर्ट फिर करना है। उस गाँव के लिए उस उधर से पानी लाने की जरूरत नहीं पड़ती, यहीं से ही पानी, यहीं से पूरा अच्छा, वो पानी का, अभी हालांकि काफी- ये गाँव पानी के हवाले से बहुत मुश्किलात में, मुश्किलात में अभी मुश्किलात काफी बड़ी मतलब मुश्किलात। दूर से लाते हैं पानी। पानी दूर से लाता है, सियाल को बर्फ खाते हैं यहाँ के लोग, सही। क्योंकि यहाँ पे एक पाइपलाइन है, पाइपलाइन में पानी लाना होता है जाम तो होता है। ये सिर्फ निशानी ही रह गई है। ये निशानी रह गई है बस। अच्छा, ये देखें नाजरीन, पहले यहाँ पे कोशिश की है तो यहाँ पे सिर्फ दरार आई है, लेकिन पत्थर बीच से बिल्कुल उन्होंने दूसरी अटेम्प्ट पे शायद ये बिल्कुल पत्थर को दो हिस्सों में चेंज किए हैं। फिर एक तो उसने वो किसी गार में वो दरिया के साथ का हम दिखाएंगे आपको, वो गार के अंदर घुस गया है ना, निकलो कहाँ निकलो। हमारा कोई बंदा मसलन नुकसान या फायदा होना, नुकसान होना हो तो भी वो आवाज़ें देती है। मैं खुद ने देखा उसको बाकायदा, मैं खुद ने देखा है। अच्छा, और कोई नुकसान माली जानी नुकसान हो गया होना हो गया ना, वो अच्छा मुर्तज़ा भाई, आप मुझे ये बताएं, यहाँ पर मैं अपने नाज़रीन को बता चुका हूँ कि एक राक्ष नामी कोई बला या क्या चीज़ थी, चुड़ैल थी, तो वो आवाज़ें देती थी कि कोई भी आप लोगों की मतलब ख़ानदान में से अगर कोई जानी या माली नुकसान हो। तो अभी भी ये रस्म चल रही है, ख़त्म हुई है? लेकिन ये आवाज़ें तो ठीक है, हम खुद ने भी सुना है आवाज़ें तो, अच्छा बल्कि बजा तो खुद मैंने एक दफ़ा देखा भी है, लेकिन अभी जो है ये बकरी लगाने का रस्म इसके ऊपर जहाँ पे वो बकरी लगाते थे, लेकिन बाद में हमारा एक शेख साहब आके उसने उसको ख़त्म कराया। ये बुत परस्ती है, बुतों की पूजा करने वाले नहीं हैं, हम खुदा को मानने वाले हैं, मैं और वो जाने। उसने उसके बाद जो है ये वो ख़त्म किया, लेकिन आवाज़ें आवाज़ें अभी भी हमारे अपनी खानदान के अंदर अगर कोई नुकसान हो तो आवाज़ें इसी जगह से आवाज़ें देती, अभी भी इसी जगह से आवाज़ें इसी जगह से आवाज़ें आती है। अच्छा, अच्छा, और कोई खानदान के लिए कोई फायदा पहुंचता हो तब भी वो मसलन आवाज़ आती है। तो अभी ये रस्म खत्म हो चुकी, लेकिन आवाज़ें आ रही है, लेकिन वो बकरी शकरी इसका सिस्टम पूजा वो ख़त्म किया। तो काफ़ी पुरस्कार गाँव हैं नाजरीन, आप देख सकते हैं। ये मुख्तलिफ ये पत्थर के बारे में आपको हिस्ट्री बताई, उसके अलावा यहाँ पर एक चुड़ैल होती थी, उसकी कहानी भी आपको हम बता चुके हैं। तो इसके अलावा बहुत सारी यहाँ पर ऐसी अभी तो ख़त्म हो चुकी हैं रस्मात अदा की जाती थी जो बुद्धिज़्म से रिलेटेड थी। तो अभी तो इस्लाम आने के बाद फिर ये रस्में ख़त्म हो चुकी हैं।